निकल बाहर। अगर बाप का बेटा है तो मुकाबला करना है तो सामने आ, मर्दों की तरह। देखो तो सही कितना दम है तुझमें। Speaker check. जल्दी वहां से हटो। घरी जा घरी। बेटे हम तुम्हारे नजर में बच्चे हैं, लेकिन बच्चे हम तुम्हारी नजर में बाप हैं। जब बाप बजाता है तो सबकी फाड़ डालता है।